हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आज हम फिर हाजिर हुए एक नई वीडियो के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं एक इथरनेट केबल। ये एक नेट केबल है जो आप अपने कंप्यूटर में अपने राउटर के साथ इस्तेमाल करते हैं, और इसको बनाने के लिए हमें एक स्प्लास की ज़रूरत होगी। और इसके अलावा ये इथरनेट कनेक्टर RJ45 आप देख सकते हैं। ये एक अच्छा वाला कनेक्टर है RJ45। आपको इस तरह के दो चाहिए होंगे कम से कम। और इसके अलावा और केबल टेस्टर RJ45 या इथरनेट केबल टेस्टर है, ये चाहिए होगा। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो शू भी इसके आपके पास होंगे तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारे पास एक कैट 7 है। चले हम इसे बनाते हैं। मैं आपको बताऊंगा इसे किस तरह से बनाना है। सबसे पहले आपने अपनी केबल ले लेनी है और आप उसको इस प्लाई की मदद से, जो आप देख सकते हैं इसमें ऑप्शन होगा इसे छीलने का, या फिर आपके स्प्लायर के साथ एक और टूल आता है केबल स्ट्रिपर, वायर स्ट्रिपर। तो आप इसकी मदद से भी आप इसको छील सकते हैं। ये देख सकते हैं ये एक वायर स्ट्रिपर है। हम इसे इसकी मदद से इसमें फंसा लेंगे और इसे यूं घुमाएंगे तो ये आपकी केबल छिल जाएगी बगैर किसी के दूसरी केबल को ब्रेक किए हुए। देख सकते हैं ये इस तरह से केबल छिल गई है। इस तरह से अभी हमने केबल छील ली है। तो सबसे पहले इसका जो शू है उसे हम डाल देंगे। अगर आपके पास शू नहीं है तो कोई मसला नहीं, आप बगैर उसके ही बना सकते हैं। हम इसे सबसे पहले डाल देंगे अपनी वायर के अंदर, थोड़ा पीछे की तरफ कर देंगे, थोड़ा हार्ड होता है। तो अगर आप इसमें कोई ऑयली लुब्रिकेंट वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये चला गया है। अब हम इसकी जो सब 4 केबल के पेयर हैं उसे अलग अलग कर देंगे। आप देख सकते हैं ये 4 पेयर के केबल्स होती हैं इस इथरनेट केबल में। इन सब को आप अलग-अलग करके बिल्कुल सीधा कर देंगे कुछ इस तरह से। ये पहला पेयर ऑरेंज का है। आप देख सकते हैं ये हमारे पास एक ग्रीन का पेयर है, उसे भी हम सीधा कर लेंगे। सारी केबल्स इसी तरह हम सीधी कर लेंगे। और इसके बाद ये जो एक्स्ट्रा इसमें धागा और कुछ और भी स्लीव्स वगैरह कुछ भी उसे काट देंगे। उसके बाद आपने इसके जो पेयर हैं उसे अपनी डायग्राम की मदद से, जो मैंने इसमें दी हुई है उसमें बिल्कुल ठीक कर दिएगा। मैं आपको एक स्टैंडर्ड डायग्राम इसमें बता देता हूँ। उसकी मदद से आपने ये सारी केबल जो है सीक्वेंस में रखनी है। सारी केबल इस तरह से आपने सीक्वेंस में रखनी है। देख सकते हैं सारी केबल सीधी करके हमने स्ट्रेट कर दी है। और आप देख सकते हैं ये एक स्टैंडर्ड सीक्वेंस में आ गई हैं राइट्स। देख सकते हैं अगर हमें इसे उल्टे हाथ की तरफ से रीड करते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, तो वाइट ऑरेंज और ऑरेंज वाइट ग्रीन ब्लू वाइट ब्लू ग्रीन वाइट ब्राउन एंड ब्राउन, ये एक इसकी स्टैंडर्ड स्ट्रेट केबल की वायरिंग है। आपको इस तरह से आपने इसको सीधा रखना है। आप देख सकते हैं मैंने इसको इसी तरह से सीधा किया है। और उसके बाद आप अपने कनेक्टर के हिसाब से इसको बिल्कुल सीधा सीक्वेंस में काट देंगे। आप इस तरह से अपनी कैंची से भी काट सकते हैं इस तरह से, या फिर आप अपने प्लायर से इस तरह से काट सकते हैं बिल्कुल सीधा सीक्वेंस में। प्लायर में ऑप्शन होता है इसको काटने का। इस तरह से काटने के बाद प्लायर से आप याद रखिए कि सारे बिल्कुल सीक्वेंस में अपना ये कनेक्टर उठा के उस कनेक्टर पे आपने इसको थोड़ा पुश करके डालना है। और उसके बाद चेक कर लेना है कि आपकी हर वायर्स मुकम्मल तौर पे बैठ गई है और अच्छी तरह ये ऊपर तक सारी वायर्स कंप्लीट
बैठ गई है, इसको चेक कर देंगे। सब वायर्स बैठ गई हैं अच्छी तरह से, देख लीजिएगा ये सारी वायर्स बैठी हुई हैं और कलर कोडिंग भी सही तरीके से बैठी हुई है। उसके बाद हम इसे पंच कर देंगे। सारी केबल्स ऊपर तक आई हुई हैं, मैं चेक कर लेता हूँ। तो ये सब केबल्स ठीक हैं, ऊपर तक आई हुई हैं, अच्छी तरह से चेक कर लिया। इसको मजीद थोड़ा सा पुश कर देते हैं, दबा देते हैं और उसके बाद हम इसे प्लायर की मदद से इसे पंच कर देंगे। इसको यूं पुश करके प्लायर में पहले लगाएंगे, देख सकते हैं इस तरह से ये इसमें मुकम्मल बैठ गया। केबल को दबा के रखेंगे और इस तरह से इसे पुश प्लायर को पुश करेंगे और ये आपका कनेक्टर जो है पंच हो जाएगा। कनेक्टर पंच हो गया, अच्छी तरह से इसे पंच कर देंगे और ये मुकम्मल तौर पे ये बन गया है। आप देख सकते हैं सारी केबल्स में अच्छी तरह बैठ गए हैं। उसके बाद अपना शू बिठा देंगे इसमें। ये एक साइड बन गई, इसी तरह से हमने दूसरी साइड भी बना देनी है। सेम केबल्स की कलर कोडिंग रखनी है, आपने ये ध्यान रखना है कि केबल की दोनों साइड एक जैसी कोडिंग हो। मैंने अपने दोनों साइड बना दिए हैं, आप देख सकते हैं। प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह अच्छी टेक्निकल वीडियो मिलती रहे। इस वीडियो को केबल बना दिया, हम इसे अब टेस्ट करेंगे अपने केबल टेस्टर से। इस तरह से आपने वायर लगा देनी है और टेस्ट कर लेना है। आपकी सारी लाइट्स इस तरह से जल लेंगी तो ये केबल आपकी ठीक होगी। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।